નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલમાં સ્વાગત છે મિત્રો આજના અંદર આપણે ધોરણ વિષય છે હિન્દી જેનો પાઠ ચોવીસ કે દોહે આ પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો સારો લાગે તો લાઇક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન ઓન કરો જે તમાર આગળના નવા વિડિયો પણ આપને મળતા રહે તમાજ વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પાઠની પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટીડીએફ થી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલ માં ઇન્સ્ટોલ કરો જે આપ શરૂ કરશો તો આ प्रकारे જોવા મળશે જેમાં બધા ધોરણો ની અંદર ધોરણ બતાવશે ધોરણ सा सरकछु हमारी एप्लीकेशन अपने गम से जरूर से डाउनलोड कर लो जे विद्यार्थी मित्रों एकदम फ्री छे कोई पण प्रकार नो चार्ज लेवा मा होतो नहीं तो चलो मित्रों अबे शुरू करिए पाठ चौबीस कबीर के दोहे प्रश्न एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहला मृग कस्तूरी को कहां ढूंढता है तो मृग कस्तूरी को वन में इधर-उधर ढूंढता है दूसरा प्रश्न हमारा जन्म कृतार्थ करने के लिए किसकी सेवा करनी चाहिए तो हमारा जन्म कृतार्थ करने के लिए हमें संतों की सेवा करनी चाहिए तीसरा प्रश्न भवसागर तरने तैरने के लिए कौन कौन से पांच तत्व है उत्तर भवसागर तैरने के लिए ये पांच तत्व है साधु का मिलना हरिभजन दया की भावना नम्रता और परोपकार प्रश्न दो निम्नलिखित भावार्थ वाले दोहे ढूंढकर उनका गान कीजिए जिसमें पहला है परमात्मा घट घट में व्याप्त है फिर भी हम देख नहीं पाते हैं तो उसका दोहा होगा कस्तूरी कुंडली बसे मृग ढूंढे वन माही ऐसे घट घट राम है दुनिया देखे नाही बीजू हमें जो कुछ मिला है वह ईश्वर का ही है और वह ईश्वर को सौंपने से अपना कुछ नहीं रहता तो जिसका दोहा है मेरा मुझ पे कछु नहीं जो कछु है वो तेरा तुझको सौंपते क्या लगेगा मेरा तीसरा अप्रामाणिक रूप से संपत्ति इकट्ठी करने करके उसमें से दान करने पर स्वर्ग प्राप्ति नहीं हो सकती इसका दोहा है एहरन की चोरी करे करे सुई का दान ऊंचे चढ़कर देखते कैतिक दूर विमान चौथा दूसरों की संपत्ति देखकर दुखी होने के बजाय ईश्वर ने हमें जो कुछ दिया है उसमें संतोष रखना चाहिए जिसका दोहा है रूखा सूखा खाई के ठंडा पानी पीव देखी पराई चूपड़ी मत ललचावे जीव प्रश्न तीन निम्नलिखित दोहों का भावार्थ स्पष्ट कीजिए जिसमें पहला दोहा है संत मिले सुख उपजे दुष्ट मिले दुख सेवा कीजे संत की तो जन्म कृतार्थ सोए संत के मिलने पर सुख का अनुभव होता है और दुष्ट के मिलने पर मन दुखी हो जाता है इसलिए संत की सेवा कीजिए उससे भी उससे तुम्हारा जन्म सफल होगा दूसरा सोना सज्जन साधुजन टूटी जुरे सो बार दुर्जन कुंभ कुमार के एक दरार सोना सज्जन और साधु लोग रूठने पर भी बार बार जुड़ते रहते हैं सज्जन अच्छे लोगों से संबंध बनाकर उसे कायम रखते हैं, जबकि दुर्जन लोगों का व्यवहार इससे उल्टा है जैसे जरासी दरार वाले मटके को थोड़ा धक्का मारने पर फूट जाता है ठीक उसी तरह दुर्जन व्यक्ति टूटते हुए संबंध को पूरी तरह तोड़ देने में संकोच नहीं करते तीसरा दोहा काकर पाथर जोरी के मस्जिद ता मुल्ला बांग दे, क्या बहिरा हुआ खुदाई जिसका भावार्थ है कंकड़ पत्थर जोड़कर मस्जिद बनाई और उस पर चढ़कर मुल्ला बांग देने लगा कबीर पूछते हैं कि खुदा क्या बहरा हो गया है जो उसे इस तरह जोर से पुकारने की जरूरत पड़ती है चौथा दुख में सुमिरन सब करे सुख में करे न कोई जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे को तो दुख में सब लोग भगवान को याद करते हैं सुख में उसे कोई याद नहीं करता यदि सुख में भगवान को याद किया जाए तो दुख आते ही क्यों विद्यार्थी तो मित्रों अब पाठ चौबीस कबीर के दोहे ना स्वादे ना પ્રશ્નો અને તેના જવાબો પૂરા થાય છે આગળના પાઠના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરો જેમાં આપણે ધોરણ નવ તમામ વિષયના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન પોથી સોલ્યુશનની પીડીએફ જોવા મળશે જે એકદમ ફ્રી છે કોઈ પણ પ્રકારનો ચાર્જ લેવામાં આવતો નથી તો આશા રાખો છો અમારી એપ્લિકેશન આપણે ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો મિત્રો તો ચાલો મિત્રો ફરી મળીશું નવા વિષય સાથે ત્યાં સુધી આવજો